गाइस, क्या आपने कभी यह सोचा कि रेफ्रिजरेटर में डोर लॉक जैसा हैंडल क्यों नहीं लगा होता है? नहीं ना, चलिए हम बताते हैं। 1956 से पहले जितने भी फ्रिज आते थे उनके गेट में लॉक करने वाली हैंडल लगी होती थी, जो कि केवल बाहर से ही खुलती थी। इसलिए कई बच्चे जो खेलते समय फ्रिज में छिप जाते थे उनकी मौत हो जाती थी। इसलिए अब जो फ्रिज आते हैं उनका दरवाजा मैग्नेटिक होता है ताकि बच्चे उसमें फंसे नहीं, जिससे उनकी मौत ना हो।